हाय, तो चलो बनाते हैं नवरात्रि स्पेशल थाली। और हाँ, मैं ना फर्स्ट टाइम बनाने वाली, तो देखते हैं कैसा बनता है मेरे हाथों से। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, हम बनाने वाले हैं शाही पनीर और विद कुटू के आटे की कचौड़ी। और ये लो, हमारा पनीर तो बनके रेडी हो चुका है। क्या खुशबू आ रही है। और उतने में हमारी बन चुकी है कुटू के आटे की कचौड़ियाँ। सो रेडी हो जाओ नवरात्रि स्पेशल थाली जो कि मैंने बनाई है। और ये खीर तो मेरी मम्मी ने बनाई थी मेरे लिए, क्योंकि मैं व्रत रही हूँ ना 9 दिन। सच में मुझे यकीन नहीं हो रहा है कि मैंने बनाया इतना अच्छा खाना मैं बना सकती हूँ भाई। तो चलो इसको मैं टेस्ट करके बताती हूँ भाई। मेरे पास शब्द नहीं है इसको बोलने के लिए कैसा है भाई। बस सब्सक्राइब कर दो मेरे चैनल को। बाय बाय।